हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आपके सामने एक डीआईवाई काढ़ा बनाने जा रही हूँ। तो खांसी है, जुकाम है, तो आप इसे आराम से पी सकते हैं और जल्दी से जल्दी ठीक हो सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जिसके लिए हमें चाहिए हाफ टेबल स्पून हल्दी, हाफ टेबल स्पून नमक और हाफ टेबल स्पून शुगर, 1 कप पानी और छानने के लिए स्ट्रेनर। अब सबसे पहले हमें एक पैन में पानी रखना है उबलने के लिए, जिससे कि ये पानी उबल जाए। तो देखिए पानी हमारा उबल चुका है। अब मैं इसमें हल्दी, नमक और ये शुगर मिक्स कर दूंगी और तब तक उबालूंगी जब तक कि ये पानी आधा कप नहीं रह जाता। एक बात मैं आपको बता दूं, ये जो काढ़ा मैं बना रही हूँ ये सर्दी, खांसी, जुकाम के लिए है और आपका इससे बहुत ही जल्दी गला ठीक हो जाएगा अगर आपके गले में खसखस है तो। ये देखिए अब हमारा पानी अच्छे से उबल रहा है और इसका कलर भी देखिए कुछ येलो से रेडिश हो रहा है। इसका मतलब अब ये पकने वाला है। तो अभी इसको हमें 4 से 5 मिनट और थोड़ा पकाना है। अब हमारा काढ़ा बिल्कुल बन चुका है। अब मैं इसे छान लूँगी। देखिए हमारा गर्मा-गर्म काढ़ा तैयार है। आप इसे अपने सर्दी जुकाम में पीजिए, खांसी में, और अपने आप को जल्दी से ठीक कर लीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।